Hello everyone, welcome to your own YouTube channel Study with Rameshwar. So once again we are here with class 5 environmental studies, and in this video we are going to study about lesson number 7, that is experiments with water. As you all know, we are going to study about the theme best lesson, that is water. In the previous video we have seen that is every drop counts in class, in lesson number 6. So student, lesson number 6 and lesson number 7, so both are theme based lesson, that is water, and both are connected to water. So in this lesson we are going to study about these following points. Number 1, that is facts about water or properties of water. Water is our most precious resource, as we have seen in lesson number 6 also. We have studied about the precious resource. So in this lesson we are going to perform some experiments also for better understanding of sinking and floating, concept of sinking and floating, as well as solubility, that is the some of the objects are soluble in water, some of the substances are insoluble, that is objects or substances are soluble in water and insoluble. Next one, why do objects sink and float? What is the reason behind it? Iske piche ka reason kya hai? That also we are going to study. Then weight of the objects compared to that of water is responsible for its to sink and float. Is sinking and floating ke liye kya responsible hota hai? That is the weight of the objects. Theek hai? Then salinity of Dead Sea. मीन्स डेड सी के बारे में देखने वाले हैं, एंड हाउ इट इज सैलिन, मीन द वाटर ऑफ दैट डेड सी इज हाउ इट इज सॉल्टी, दैट इज ऑल्सो वी आर गोइंग टू स्टडी. एंड द कंसेप्ट ऑफ अ दांडी मार्च, द दांडी मार्च इज गिवन फॉर अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ सॉल्ट इज मेड फ्रॉम द सॉल्टी वाटर. ठीक है, थ्रू दिस कंसेप्ट वी आर गोइंग टू स्टडी. So after the completion of this lesson, so what target you should achieve or what you must understand? So सबसे पहले आपको water से related जो भी facts है, जो भी उसकी properties है, qualities है, so that you must understand. वो सब समझ में आ जाएंगे आपके. Second, to understand the water as a most precious resource. So as we all are knowing. Third one, how the objects float or sink on water by doing the experiment, different experiments we are going to perform. Next one, that is the concept of solubility of water. Some material is soluble, some substance is soluble in water, some is insoluble. How the iron boat floats on water, this is also one of the best concept, ki itna bada boat pani ke upar kaise float karta hai, this is also very. Then Dead Sea is the saltiest sea in the world. Why Dead Sea is saltiest sea in the world, and what facts are regarding the Dead Sea? How salt is made from salty water, that is the concept of a Dandi March. So all these concepts, all this point you become understand after this completion of this chapter or a lesson. So children, watch this video completely. So first, water all around us. So as you all know, the water all day along, wherever we see, we live, we use water in many ways. Have you ever stopped and thought about it? Here are some interesting facts about the water. As you all have seen, if you have not seen my video about every drop counts, in that
videos, I already explained about the water, means how water is so precious and what are different features regarding the water. Okay, so if you have not watched that, the link is in the description box. So please watch that video also. Then interesting facts about the water. Water ke regarding kuch interesting facts bhi hai bachcho. So water is the only substance on the earth. Water kya hai? Ek aisa substance hai jise hum keh sakte hai universal solvent. Universal solvent ke naam se bhi hum isko keh sakte hai. Theek hai? जो कि प्रेजेंट इन थ्री डिफरेंट फॉर्म्स, एक तो लिक्विड, सॉलिड एंड गैस. अब लिक्विड इज दैट इज लिक्विड फॉर्म मतलब क्या, दैट इज इट इज इन द फॉर्म ऑफ वाटर. वाटर जो है ये लिक्विड फॉर्म है, आइस सॉलिड फॉर्म है, वेपर गैसियस फॉर्म है. ठीक है, सो इन दिस वे द वाटर इज द सब्सटेंस विच फॉर्म प्रेजेंट इन द थ्री फॉर्म्स, दैट इज लिक्विड सॉलिड एंड गैस. जब वाटर को बॉयल किया जाता है, व्हेन वी बॉयल द वाटर इट टर्न्स टू स्टीम. फॉर एग्जांपल वाटर इज हीटेड, वाटर को हीट किया, क्या होगा उसका, वेपर होगा. ठीक है, इफ दिस वेपर इज कूल्ड अगेन, इसको ठंडा किया, फिर से क्या बन रहा है, वाटर. इफ दिस वाटर अगेन कूल्ड, क्या बनेगा, आइस. इज दिस प्रोसेस इज रिवर्सिबल प्रोसेस, ये जो प्रोसेस होती है रिवर्सिबल प्रोसेस है. ठीक है, सो व्हेन थिंग्स बर्न दे गिव ऑफ स्टीम, जब चीज को गर्म करते तो फिर क्या, वो स्टीम में कन्वर्ट होता है. सो मैटर, मैटर मतलब क्या, कोई भी थिंग, वट एवर द थिंग्स, इट ऑकर्स इन द थ्री फॉर्म्स ऑल्सो. ठीक है, सो वन मोर फैक्ट, दैट इज द पीपल आर ऑलमोस्ट 60 to 65% ऑफ देयर बॉडी कंटेंट वाटर. हमारे बॉडी के अंदर लगभग 60 से 65% पानी होता है बच्चों, पता है. एंड वन मोर थिंग, दैट इज द टोमेटो, जो हम हमारे डेली इसमें खाते हैं सब्जी में, दैट इज उसके टोमेटो के अंदर लगभग 95% पानी होता है, यू नो. सो 95% ऑफ वाटर इज प्रेजेंट इन द टोमेटो. सो वाटर इज आवर मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स, सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स है बच्चों वाटर, पता है आपको. सो इट इज प्रेजेंट ऑन द अर्थ नियर अबाउट 70% ऑफ वाट लैंड, मीन्स हमारा जो लैंड 70% वाटर है और 30% लैंड है बचा हुआ. This is 70% of water where it is river, lake, sea, oceans. So these are what? These are water bodies. ये सारी water bodies में 70% of water क्या है? Distributed है. So we can understand, so without water life could not exist. So we use water in many ways. One more thing is that water is also most powerful source of energy. As we have seen in the lesson 6. Water is used for making electricity, and that electricity is known as hydroelectricity. So that's why it is source of energy. इसलिए इसको source of energy भी कहा गया है. ठीक है, so we can understand that without water the soil is going to be erosion. Soil का क्या हो जाएगा, कटाव निर्माण होगा, पानी अगर नहीं होगा तो. ठीक है, सो वाटर इज सो प्रेशियस, वेदरिंग चेंज होगा, वेदर चेंज होगा. सो द इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज, अब पानी के क्वालिटीज कौन कौन से, कौन कौन से गुणधर्म हैं पानी के अंदर, तो वो हमें पता होने चाहिए. ठीक है, सो वाट आर द इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ द वाटर. सबसे पहले तो क्या है, वाटर इज एन अमेजिंग सब्सटेंस, इट कैन बी अ सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. सॉलिड स्टेट टू लिक्विड, लिक्विड टू गैस, मीन्स दैट इज वेपर, और फिर से रिवर्सिबल, है ना, वी कैन से दैट इट इज रिवर्सिबल प्रोसेस. ठीक है,
सो केमिकल फॉर्मूला ऑफ वाटर, वाटर का केमिकल फॉर्मूला क्या है बच्चों? H2O. केमिकल फॉर्मूला ऑफ वाटर H2O मीन्स टू टू मॉलिक्यूल, टू एटम ऑफ हाइड्रोजन एंड वन ऑक्सीजन. अब वाटर हैज नो कलर, नो शेप, नो टेस्ट, नो ऑर्डर. मीन्स वाटर के पास कुछ नहीं है, नो उसका कलर है मीन्स कलरलेस है, शेपलेस है, टेस्टलेस है और ऑर्डरलेस है मीन्स नथिंग इज देयर. ठीक है. देन वाटर बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज 100 डिग्री सेल्सियस. मीन्स एट द 100 डिग्री सेल्सियस द वाटर इज गोइंग टू स्टार्ट बॉइल, उबलना शुरू हो जाता है पानी. ठीक है. सो व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट द वाटर, अब वाटर क्या है? लिक्विड है. सो लिक्विड की प्रॉपर्टीज क्या होती है? तो लिक्विड की प्रॉपर्टीज यही होती है कि, तो अभी मैंने बोला है कि लिक्विड वाटर हैज नो शेप. सो वाटर में अब क्या लिक्विड सब आते हैं. लिक्विड हैज नो शेप, वी कैन से दैट द लिक्विड हैज नो शेप. इफ आई पोर द वाटर इन दिस बीकर, द बीकर वाटर गेट द शेप ऑफ अ बीकर. If I pour it in the glass tumbler, it will get the shape of glass tumbler. If I pour it in the conical flask, the shape will be conical flask. अगर मैं इसको flat bottom flask में दूंगा तो उसको वही shape प्राप्त हो जाता है. So जो भी properties है, अब solid के अंदर क्या होता है, solid जो है the molecules inside, उसके अंदर के जो छोटे छोटे पार्टिकल्स है, तो सॉलिड इज मेड अप, द मैटर इज मेड अप ऑफ व्हाट? पार्टिकल्स, है ना. और मैटर के 3 स्टेट्स मैंने पहले ही बता दिए, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. ठीक है. सो हियर द प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड, ये लिक्विड और वाटर दोनों के लिए भी है कि इट डजेंट हैव अ शेप, इट डजेंट हैव अ शेप. वो फिर लिक्विड कोई भी लीजिए आप, लिक्विड में, लिक्विड जो भी मटेरियल है उसको शेप नहीं है. ठीक है. सो दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ लिक्विड एंड इट इज, वाटर इज ट्रांसपेरेंट. वाटर की और एक प्रॉपर्टी है, क्या है? ट्रांसपेरेंट. ट्रांसपेरेंट मतलब हम आर पार देख सकते हैं, जैसे दिख रहा है ना पानी में से उधर का साइड का भी दिखता है. सो वाटर इज ट्रांसपेरेंट मटेरियल, ट्रांसपेरेंट मटेरियल, वाटर इज ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस. देन वाटर फ्लोज फ्रॉम हायर लेवल टू लोअर लेवल. कभी भी देखो कि वाटर जब आप ऊपर से उसको फ्लो छोड़ते हो तो वो नीचे की तरफ भी मूव करेगा. ठीक है. फॉर एग्जांपल इसमें आपने पानी पोर किया तो इसमें से पानी इसमें जाने वाला है. इधर से ऐसा रिवर्स मूव होता है क्या? नो, इट विल नॉट मूव लाइक दिस. अपवर्ड डायरेक्शन में मूव होगा क्या? नो. मीन्स वाटर फ्लोज स्पॉन्टेनियसली फ्रॉम हायर लेवल टू लोअर लेवल. मीन्स उच्च लेवल से नीचे लेवल तक, मीन्स उच्च हाई लेवल से निचली वाली जो लेवल है, इस डायरेक्शन में वाटर का क्या होता है? फ्लो होता है, हायर लेवल टू लोअर लेवल. ठीक है. वाटर फ्लोज फ्रॉम हायर लेवल टू लोअर लेवल. सी नाउ द फेज चेंजेस ऑफ वाटर. अब फेज चेंजेस, जो वाटर के फेज चेंजेस होते हैं, तो इसमें देखो क्या क्या चेंजेस होते हैं. जैसे कि अब देखो कि जब सॉलिड होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल सॉलिड मतलब क्या है? आइस है. ठीक है. सो इन द आइस द पार्टिकल्स, जो आइस की जो एटम्स है, पार्टिकल मतलब एटम जिसे कह सकते हैं हम, एकदम कॉम्पैक्टली अरेंज है, एक दूसरे के साथ कैसे जुड़े हैं, है ना. विथ ईच मोलिक्यूल कनेक्टेड टू इट्स नेबर्स द आइस हैज द फिक्स शेप एंड वॉल्यूम. और इसीलिए सॉलिड को क्या होता है? फिक्स शेप होता है. सॉलिड हैज फिक्स शेप, फॉर एग्जाम्पल आइस. जैसे उसको मेल्ट किया हमने, इट गेट कन्वर्टेड इनटू द लिक्विड. तो उसका जो भी बॉन्ड थे, जो भी इसके साथ कनेक्शन था, वो क्या हो गया? लूज हो गया. सो कॉन्टैक्ट जो भी था एक दूसरे के साथ, तो उसमें क्या हो गया? डिस्टेंस क्रिएट हो गया. ठीक है. सो द मोलिक्यूल्स आर इन द कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर बट कैन स्लाइड पास्ट वन अनदर. द लिक्विड वाटर हैज मोर और लेस फिक्स वॉल्यूम बट टेक्स द शेप ऑफ इट्स कंटेनर. इसको वॉल्यूम तो होता है लेकिन क्या नहीं होता है? शेप नहीं होता है. जिसमें जिस में आप उसको पोर करेंगे उसी शेप का वो उसको ढाल लेगा. जैसे आपने उसको पानी को अपने अगर ग्लास में डाला तो इट विल गेट द शेप ऑफ ग्लास. इफ़ यू पोर इट इन द जो मटके में डाला तो मटके का शेप उसको मिल जाता है. सिंपल सी बात है.
देन जब वाटर को और हम क्या करेंगे, लिक्विड को हीट करते हैं, तो इट गेट इवेपोरेटेड। तो देखो जो भी डिस्टेंस है वो बढ़ते जा रहा है, यहाँ पे जो डिस्टेंस था वो थोड़ा कम था, अब यहाँ पर क्या हो गया, एक दूसरे का जो बॉन्डिंग था वो टूट गया। सो गैस द मोलिक्यूल्स आर नॉट इन कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट फॉर ओकेजनल कोलिजन्स, द स्टीम कैन एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट और डिफरेंट वॉल्यूम्स एज वेल एज टेक डिफरेंट शेप्स। तो इस तरह से वो अलग अलग शेप, जैसे गैस को आप कोई शेप में आपको गैस नहीं दिखेगा, गैस का कोई शेप होता है क्या, नो। सो इन दिस वे द फेजेस आर चेंज, द चेंज ऑकर इन द फेजेस ऑफ वाटर, सॉलिड टू लिक्विड, लिक्विड टू गैस। इफ वी गो रिवर्सिबल, इफ इज दिस वेपर्स आर गोइंग टू बी कंडेंस, इट विल फॉर्म लिक्विड एंड अगेन इट इज की डू, इफ यू डू द कूलिंग इट विल फ्रीज, ठीक है, तो फ्रीज हो जाएगा, फिर से वो बर्फ बन जाएगा। मीन्स ऑलरेडी आई सेड दिस इज द प्रोसेस दैट इज रिवर्सिबल प्रोसेस, ये रिवर्सिबल प्रोसेस होती है, ठीक है। सो फेज चेंज ऑकर इन दिस वे। सो नेक्स्ट वन प्रॉपर्टी ऑफ द वाटर दैट इज द फ्लोटिंग एंड सिंकिंग, फ्लोटिंग एंड सिंकिंग। इन द फ्लोटिंग, फ्लोटिंग एंड सिंकिंग में क्या होता है, सो हियर आर सम पिक्चर्स, इन दिस पिक्चर यू आर सीइंग द सम मटेरियल इज फ्लोटिंग ऑन द वाटर, ये कुछ पिक्चर आपको नजर आ रहा है कि वो क्या कर रहे हैं, पानी के ऊपर फ्लोट हो रहा है। बट इन द अनदर वन द सम ऑफ द मटेरियल, सम ऑफ द थिंग्स, सम ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, दे आर टोटली सीइंग इनसाइड द वाटर। अभी क्यों हुआ, हाउ इट हैपन्स, हाउ इट हैपन्स, सो लेट्स सी नाउ द कंसेप्ट ऑफ फ्लोटिंग एंड सिंकिंग। सो सी दिस पिक्चर, हियर इज अ, इन दिस पॉट देर इज अ वाटर, ए वाटर है, सी इफ आई पोर एन ऑब्जेक्ट, फॉर एग्जाम्पल दिस इज वन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड दिस इज अ वुडन ऑब्जेक्ट, जस्ट इमेजिन वुडन ऑब्जेक्ट, इफ आई पोर इट इन द वाटर इट फ्लोट्स, इट फ्लोट्स। सो नाउ हियर फ्लोटिंग हाउ इट ऑकर्स, इफ एन ऑब्जेक्ट इज लाइटर देन वाटर, अगर वो ऑब्जेक्ट क्या है, लाइटर देन वाटर, लाइटर देन वाटर, इट फ्लोट्स, इट फ्लोट्स। सो फॉर दैट पर्पज यू जस्ट रिमेंबर दिस थिंग, वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट, वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज लेस देन वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर, अगर जो वेट है ऑब्जेक्ट का, कोई भी ऑब्जेक्ट आप लो, अगर वो वेट जो है डिस्प्लेस वाटर से कम है, जितना उसने डिस्प्लेस किया है उससे अगर कम है, समझ में आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल इसका वेट होगा 2 kg और इसने पानी डिस्प्लेस किया कितना, फॉर एग्जाम्पल इतना पानी इसने डिस्प्लेस किया, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इट इज 3 kg, मीन्स क्या हो गया, डिस्प्लेस वाटर क्या हो गया, ज़्यादा हो गया, ठीक है। सो डिस्प्लेस वाटर इज मोर एज कम्पेयर टू वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट, मीन्स दैट दैट ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू फ्लोट, डिस्प्लेस वाटर अगर ज़्यादा है तो ऑब्जेक्ट फिर क्या होगा, फ्लोट होगा, ठीक है, दिस इज द कंसेप्ट ऑफ फ्लोटिंग। सो इन द सिंकिंग, सिंकिंग में क्या होता है, इफ द ऑब्जेक्ट वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का वेट अगर ज़्यादा है और डिस्प्लेस वाटर कम है, डिस्प्लेस वाटर कम है, तो क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, सिंक हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव टेकन द नीडल, आयरन नीडल, आयरन नीडल जो है या आयरन नेल हमने लिया, उसको पानी में हमने पोर किया, तो जैसे आयरन नेल को हमने यहाँ पे पानी में डाला तो वो क्या हो गया, सिंक हो गया। क्यों सिंक हो गया,
कि उसने जो पानी जो डिस्प्लेस किया था वो बहुत ही कम डिस्प्लेस किया एज कंपेयर टू उसका जो वेट था, उसका वेट ज़्यादा था, उसका वेट से पानी जो डिस्प्लेस हो गया वो कम हो गया, सो दैट द ऑब्जेक्ट सैंक इन द वाटर, इसलिए वो ऑब्जेक्ट क्या हो गया, पानी के अंदर सैंक हो गया, डूब गया, समझ में आ रहा है। और यहाँ पे देखो, फॉर एग्जांपल मैंने क्या लिया था, वुडन ब्लॉक लिया है ना, अब इसको मैंने पानी के अंदर डाला तो उसने पानी जो है डिस्प्लेस किया था 3 kg और उसका वेट कितना था 2 kg, 2 kg वेट था लेकिन उसने डिस्प्लेस किया कितना 3 kg, तो क्या हो गया, फ्लोट हो गया। मीन्स और एक कंसेप्ट दूसरे तरीके से हम ये भी ध्यान में रखेंगे यहाँ पे, इफ एन ऑब्जेक्ट इज हेवियर देन वाटर, हेवियर देन वाटर, सो दैट ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू सिंक। अगर वो ऑब्जेक्ट पानी से हेवी है तो वो ऑब्जेक्ट क्या होगा, सिंक होगा। गॉट द कंसेप्ट? फ्लोट कब होता है, वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट लेस देन वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर, द ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू फ्लोट। और सिंक कब होता है, वेट ऑफ ऑब्जेक्ट इज ग्रेटर देन वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर, तब ऑब्जेक्ट क्या होगा, सिंक हो जाएगा। क्लियर? सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ फ्लोटिंग एंड नाउ हियर आर सम एग्जांपल्स विच आर गोइंग टू फ्लोट्स इन वाटर, जस्ट डू द एक्सपेरिमेंट्स। हियर आर सम एग्जांपल्स, फॉर एग्जांपल इफ यू पोर ऑल दिस ऑब्जेक्ट इन द वाटर, फॉर एग्जांपल प्लास्टिक, वुड, आइस पीस लीजिए, आइस क्यूब लीजिए, ऑयल लीजिए, केरोसिन लीजिए एंड ट्राई टू डू दिस एक्सपेरिमेंट, सो यू विल सी दैट दीज ऑब्जेक्ट्स विल फ्लोट ऑन द वाटर। मीन्स फॉर उस पे से हमें पता चलता है कि मटेरियल्स विच आर लाइटर देन वाटर इट फ्लोट्स, जो पानी से हल्के होंगे वो क्या होते हैं, फ्लोट होते हैं। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, जो वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज लेस देन वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर, समझ में आ रहा है, वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर, सो दैट द ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू फ्लोट, तो वहां पर ऑब्जेक्ट क्या होता है, फ्लोट होता है, मीन्स दैट मटेरियल इज लाइटर। बट इन सिंकिंग में क्या होता है, सी हियर द विच मटेरियल्स आर हेवियर, फॉर एग्जाम्पल स्टोन हो गया, आयरन हो गया, चॉक हो गया, कॉपर हो गया, इफ यू पोर इट इन द वाटर सो यू विल सी दैट दिस थिंग्स आर गोइंग टू बी सिंक इन द वाटर बिकॉज दिस थिंग्स आर हेवियर देन वाटर और द वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज मोर कंपेयर टू वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस, समझ में आ रहा है, जो भी मैंने बताया वही है। तो ऐसी चीज़ें क्या होती है, हेवी होती है, जो सिंक होने वाली है, इस पानी में सिंक होने वाली जो चीज़ें होंगी वो क्या होगी, पानी से हेवी होगी, समझ में आ रहा है। सो दिस थिंग यू रिमेंबर। नाउ कंसेप्ट ऑफ सोल्युबिलिटी, नाउ हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द कंसेप्ट ऑफ सोल्युबिलिटी। अब सोल्युबिलिटी मतलब क्या, सोल्युबिलिटी मतलब क्या, द एबिलिटी ऑफ अ सॉलिड लिक्विड और गैसियस केमिकल सब्सटेंसेस। अब जैसे कि आप क्या करते हो, रेफर टू एज द सोल्यूट टू द डिजॉल्व इन सॉल्वेंट यूजुअली अ लिक्विड एंड फॉर्म्स अ सॉल्यूशन। फॉर एग्जांपल आपने क्या किया, एक ग्लास लिया एक, या तो फिर इस तरह से आप दिख रहे पिक्चर में, सो द जो सॉलिड मटेरियल दैट इज द सोल्यूट, इसको मैं इस वाटर में डालेंगे, सो वाटर इज, दिस इज द सॉल्वेंट एंड आफ्टर एडिंग दिस सॉल्ट इन इट, इट फॉर्म्स द सॉल्यूशन, इट फॉर्म्स द सॉल्यूशन। मीन्स क्या हो रहा है, सोल्युबिलिटी इज व्हाट,
द एबिलिटी ऑफ अ सॉलिड लिक्विड और गैसेस और द केमिकल सब्सटेंसेस टू डिजॉल्व इन सॉल्वेंट, मीन्स जो भी लिक्विड फॉर्म में है उसमें जो डिजॉल्व होता है वो फॉर्म करता है फिर सॉल्यूशन. अब सम ऑफ द सब्सटेंसेस आर सोल्यूबल इन वाटर एंड सम आर इनसोल्यूबल इन वाटर. कुछ सब्सटेंसेस जो होते हैं सोल्यूबल होते हैं, तो सोल्यूबल सब्सटेंसेस, सम ऑफ द सब्सटेंसेस आर सोल्यूबल इन वाटर, फॉर एग्जाम्पल सॉल्ट, शुगर, मिल्क. सो दिस वी विल डू एक्सपेरिमेंट, दिस वी विल प्रूव इट थ्रू अ एक्सपेरिमेंट. मीन्स वॉट आर द ऑब्जेक्ट्स आर सोल्यूबल, दैट इज सॉल्ट, शुगर, मिल्क. ठीक है, सो दिस थिंग वी विल परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट. तो दीज आर द एग्जाम्पल्स विच शो दीज ऑब्जेक्ट्स आर और दिस सब्सटेंसेस आर सोल्यूबल इन वाटर, दिस सब्सटेंसेस आर सोल्यूबल इन वाटर. ठीक है, और सम ऑफ द सब्सटेंसेज विच आर नॉट सोल्यूबल इन वाटर मीन्स वॉट, दे आर इनसोल्यूबल, मीन्स जो घुल जाते हैं, डिजॉल्व हो जाते हैं, उन्हें हम कहते हैं सोल्यूबल सब्सटेंसेज. जो पानी के अंदर घुलते नहीं उन्हें कहते हैं इनसोल्यूबल सब्सटेंसेस. ठीक है, और सॉल्यूट मतलब क्या, जो हम उसमें ऐड करने वाले हैं सॉलिड सब्सटेंस है तो उसको ऐड करने वाले हैं, वो सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गैस भी हो सकता है. ठीक है, और जो वाटर है वो यहाँ पर सॉल्वेंट है और उसका फिर बनता है सॉल्यूशन. सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ अ सॉल्युबिलिटी. ठीक है, सो थ्रू दिस वी विल सी द एक्सपेरिमेंट फॉर दिस सॉल्युबिलिटी ऑल्सो, एंड थ्रू एक्सपेरिमेंट यू विल गेट अ क्लियर कट आइडिया ऑफ द व्हाट सब्सटेंसेस आर गोइंग टू सॉल्युबल एंड व्हाट आर नॉट, कौन से सब्सटेंसेस सॉल्युबल है, कौन से सब्सटेंसेस इनसॉल्युबल है, एंड फॉर दैट पर्पज वी विल परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट. उसके लिए हम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने वाले हैं, और इसी के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट रिगार्डिंग द फ्लोटिंग एंड सिंकिंग ऑल्सो. ठीक है, सो आई होप अप टू दिस इट इज क्लियर, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज लाइक शेयर विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू सो मच.